दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे सॉल्विन कोल्ड सिरप के बारे में, जो स्पेशली बच्चों के लिए हैं। और इसकी हम सॉल्विन कोल्ड सिरप की कंपनी की बात करते हैं तो इसको बनाया है इप्का लैबोरेटरी लिमिटेड ने, ठीक है। और इसमें हम कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसमें पैरासीटामोल 125 mg है और फिनाइल एफ्रिन जो है वो 5 mg होता है। और इसमें सीपीएम क्लोरामफेनिरामिन मैलेट की बात करते हैं तो वो 2 mg होता है। बेसिकली नज़ला, खांसी, जुकाम जो बच्चों को रहता है उसमें बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। और इसकी हम डोज की रिकमेंड की बात करें, इसकी डोज है 5 ml 2 टाइम, यानी 5 ml सुबह शाम इसको दे सकते हैं।